ये पुलिस वाली इस रोड के किनारे खड़ी रहकर हेलो फोन में गाइस, बात करने वीडियो को लगती लास्ट है। तभी तक पीछे से देखना। ये आदमी जेसीबी वीडियो में अच्छी बैठकर लगे तो नीचे उतरता है सब्सक्राइब और करा। चुपचाप यहाँ पर रखी पेटी खोलकर पैसे निकालने लगता है। सारे पैसे निकालकर वापस पेटी को बंद कर देता है और वहाँ से वापस जेसीबी में बैठकर ऊपर चला जाता है। बाद में ये पुलिस वाली फोन में बात करके इस पेटी को उठाती है और पेटी का वजन नहीं होने के कारण पेटी को हिलाने लगती है और पेटी को खोलकर देखती है तो उसमें पैसे नहीं होते हैं। वो देखकर बोलने लगती है, अरे इस पेटी में अभी तो 10 लाख रुपए रखे थे, वो कहाँ गए? अगर पैसे नहीं मिले तो कमिश्नर साहब मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा और मेरी नौकरी भी चली जाएगी। मुझे पैसे किसी भी हाल में ढूंढना होगा। अब आगे जो हुआ उसे देखने से पहले अगर भगवान पर विश्वास करते हो तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। आपकी हर मनोकामना। बाद में ये आदमी वहां पर आ जाता है और इस पुलिस वाली को सब कुछ बता देता है और ये चोर पकड़ा जाता है।